कभी कभी ऐसा होता है कि हमारा प्लॉट रेगुलर साइज में नहीं होता, मतलब सभी कॉर्नर 90 डिग्री में नहीं होते। ऐसे में घर के अंदर के रूम्स भी 90 डिग्री में नहीं बनते। इस प्रॉब्लम को दो तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। पहला, या तो आप कुछ एरिया को रूम्स के वेंटिलेशन के लिए छोड़ दो। दूसरा, रूम्स के अंदर फर्नीचर या कपबोर्ड्स को ऐसे बनवाए कि रूम्स की दीवारें 90 डिग्री में दिखें। फुल वीडियो का लिंक हमने कमेंट में दिया है, आप चाहे तो लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं।